कैमल कैसे 100 लीटर पानी एक साथ पी जाते हैं और फिर 10 दिन तक बिना पानी के रह लेते हैं। चलो पता करते हैं। क्या आपको पता था कैमल एक बार में 100 लीटर पानी पी सकते हैं और 10 दिन तक बिना पानी के रह सकते हैं? उनकी हम्प्स में फैट होता है, पानी नहीं, जो उन्हें एनर्जी देता है। कभी सोचा है स्क्विरल्स हमेशा कुछ ना कुछ क्यों कुतरते रहते हैं? क्योंकि उनके दांत कभी बढ़ना बंद नहीं करते। उन्हें च्यू करते रहना पड़ता है ताकि उनके दांत कंट्रोल में रहें। ऑक्टोपसेस तो कमाल के होते हैं यार। उनके 3 दिल होते हैं, नीला खून होता है और अगर कोई खतरा हो तो वो इंक छोड़ के भाग जाते हैं। और पेंगुइन्स पक्के लव बर्ड्स होते हैं। एक बार मेट चुन लिया तो जिंदगी भर साथ रहते हैं। वो एक दूसरे को उनकी यूनिक कॉल से पहचानते हैं। कमाल है ना? अगर कुछ नया सीखा हो तो लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।